हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। आज मैं आपको अपने इस व्लॉग में बताऊंगा अपने मोटो व्लॉग से रिलेटेड सेटिंग के बारे में। जो मैंने अपने ओपन फेस हेलमेट रॉयल एनफील्ड का जो मैंने खरीदा क्या था, मेरे को बाइक के साथ फ्री मिला था। उसमें जो मैंने माइक की मॉडिफिकेशन की है, जो उसके अंदर मैंने माइक सेट किया जिससे मेरी आवाज़ एकदम क्लियर और लाउड एंड क्लियर आती है, तो उसके बारे में आपको थोड़ी डिटेल बताऊंगा। और चलेंगे अपनी बाइक पर रिबॉन क्लासिक 350 जो मैंने अपनी नई खरीदी है, जिसका नाम मैंने डाला हुआ है ब्लैक पैंथर। मेरे को बहुत अच्छी बाइक लगती है, चलाने पे बहुत मजा आता है। मैं इसमें 2-3 लॉन्ग राइड भी कर चुका हूँ, दिल्ली से बद्रीनाथ जी के लिए, दिल्ली से अयोध्या के लिए, मथुरा भी जा चुका हूँ, हरिद्वार भी जा चुका हूँ। मजा आ जाता है चलाने में। अभी नेक्स्ट राइड हो सकता है मेरी एक लंबी और राइड जाएगी, वो आने वाले व्लॉग में आपको बताऊंगा, वो एक सस्पेंस है। चलो फिलहाल मैं आपको बताता हूँ अपने मोटो व्लॉग से रिलेटेड। अभी आपको दिखाता हूँ अपना हेलमेट। ये अपना हेलमेट ओपन फेस है रॉयल एनफील्ड का। इसमें जो जो मैंने सेटिंग की है ना माइक से रिलेटेड, और माइक से आपकी आवाज जो हमारी क्लियर आनी चाहिए, वो मैं आपको अभी बताऊंगा और दिखाऊंगा। और उसके बाद चलेंगे अपनी राइड पर, जिसमें आपको पता लगेगा मेरी आवाज कितनी क्लियर और लाउड एंड क्लियर आती है। ये है जी अपना ओपन फेस हेलमेट, जिसमें मैंने अपने एक्शन कैमरे का सेटअप सारा किया हुआ है, जिसके अंदर ही मैंने यहाँ पर ये राइट साइड पर ये जो आपको दिख रहा है, जहाँ मैं उंगली ला रहा हूँ अपनी, यहाँ पर अपना माइक सेट किया हुआ है। इसमें थोड़ा सा मैंने मॉडिफिकेशन किया है, वो भी मैं आपको बताया था कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको इतनी डिटेल नहीं बताई थी। ये अपना कैमरा माउंट जहाँ होता है, ये हो गया वाइजर पे अपने। यहाँ साइड पर ना मैंने एमसील लगा रखी है, जिससे इसको थोड़ी सी मजबूती मिली है। टेप भी लगी हुई है, 3 mm की टेप। उसके बाद एमसील लगा दी, उससे इसको मजबूती ज्यादा मिल गई। यहाँ पर हमारा कैमरा ऐसे माउंट हो जाता है। ये हो गया अपना कैमरे का सेटअप। उसके बाद है ये अपना माइक का सेटअप। ये लगा है हमारे यहाँ पर माइक। इसमें माइक में ना हमारा होता है कंडेंसर माइक, जिसको हम कंडेंसर माइक्रोफोन कहते हैं। तो मैंने उसको चेंज करके ना यूनिवर्सल माइक आता है, उसको लगवा दिया। यूनिवर्सल माइक से आपकी आवाज थोड़ी क्लियर हो जाती है। जो विंड नॉइज और जो आवाज फटती है, वो आवाज फटना बंद हो जाएगी। तो पहला मॉडिफिकेशन तो ये है। ये अप्रोक्सीमेटली मेरे को 10 रुपए का माइक पड़ा है, बाकी आपके वहां पे कितने का पड़ता है मुझे पता नहीं। हो सकता है मैं माइक की फोटो भी आपको साइड पे डाल दूं। और ये है मेरे लेफ्ट साइड पे इसकी वायर, जो अपना सी पोर्ट का माइक है, वो माइक में इसको सीधा सीधा यहाँ पे लगाया, यहाँ पे साइड पर ऐसे इसको सेट कर दिया। लो जी, ये अपना हो गया हेलमेट तैयार। अब मैं जो भी बोलूंगा आवाज मेरी बिल्कुल लाउड एंड क्लियर आएगी, आवाज मेरी फटेगी भी नहीं। विंड नॉइज भी बहुत कम हो जाती है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर एक लगा रखा है फोम, जो हमारे एक सोफों में लगी होती है ना। तो थोड़ी सी मोटी या फोम लेके उसमें माइक की कटिंग कर दो, और उसके बाद इसको अंदर लगा दो। चलो मैं आपको वो खोल के भी दिखाता हूँ यहाँ से। जब भाई ये आ गया, ये देखो, ये मैंने काट के लगाई है। मेरे पास फोम का जो कलर था वो पिंक कलर का था, तो इसलिए मैंने इसको ब्लैक कपड़े से कवर कर दिया, क्योंकि मेरा अंदर का सारा जो हेलमेट की सेटिंग है वो है ब्लैक कलर की। तो पिंक कलर का थोड़ा सा अजीब लग रहा था इसके अंदर, तो कलर करने से अच्छा लगा मेरे को कि इसके ऊपर एक कपड़ा लगा के उसको मैंने फेविक्विक से चिपका दिया, और यहाँ राइट साइड पे लगा दिया। और उसके बाद लेफ्ट साइड से मैंने वायर निकाली, क्योंकि इसका जो अपना पोर्ट है, सी पोर्ट, वो लेफ्ट साइड में है। तो लेफ्ट साइड से वायर निकाली, सारी तार मैंने इसकी कुशनिंग के अंदर डाल दिया, और उसके बाद अपना सेटअप तैयार हो गया। और ये है अपना मेन सेटअप माइक का लेके यूनिवर्सल, जो मैंने आपको बताया माइक। अगर मेरे को उसकी फोटो मिल गई तो मैं आपको साइड में दिखा दूंगा। वो माइक लगवा लो, 10 रुपए का माइक आएगा, आपका काम हो जाएगा। विंड नॉइज खत्म, आवाज का फटना खत्म। आप हाई स्पीड पे भी बाइक चलाओगे तो भी आपको विंड नॉइज बहुत कम आएगी, और आपकी जो आवाज है, वॉइस है, वो आपको आएगी लाउड एंड क्लियर। अभी मैं अपनी बाइक पर आपको राइड करके दिखाता हूँ। अभी हम निकलेंगे अपनी रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 रिबॉन पर, जिसका नाम मैंने डाला हुआ ब्लैक पैंथर। अभी उस राइड पे हम निकलते हैं, आपको मैं 80+ पे भी चला के दिखाऊंगा, और आप देखना उसमें मेरी जो आवाज आ रही है वो बिल्कुल लाउड एंड क्लियर आएगी। विंड नॉइज बहुत कम आएगी। इसमें भी मैं अपना विंड नॉइज कैंसिलेशन जो है अनेबल करके चलूंगा, प्लस इसके अंदर EIS भी मेरा ऑन रहेगा, और 2.760 FPS पे मैं इसकी रिकॉर्डिंग करूंगा। दोनों चीजें आप देखना, आवाज और जो अपना वीडियो की स्टेबिलिटी आती है, वो कितनी बढ़िया और मजेदार आएगी। ये अपनी ब्लैक पैंथर है, जिस पे अभी हम जाएंगे राइड करने। बड़ी मस्त लगती है, ब्लैक कलर में मेरे को बड़ी जानदार लगती है। इससे मैंने 3-4 राइड की हैं, कंफर्टेबल बहुत अच्छी है। इसके भी थोड़े से फीचर्स अभी बताऊंगा आप लोगों को। मज़ा आता है इसको चलाने में, और थोड़ा सा इसमें ना अभी मॉडिफिकेशन और करवाऊंगा। लो जी लो, अब अपन आ गए अपने मोटो व्लॉग के सेटअप पर। अभी हम चल रहे हैं आउटर रोड पर। यहाँ पर हमारे को स्पीड भी मिलेगी, और अपना विंड नॉइज का भी थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा। जो मैं आपको बोल रहा हूँ, अपनी जो वॉइस है लाउड एंड क्लियर आएगी, वो भी आप लोगों को आइडिया आ जाएगा। ये देखो, अभी मैं चल रहा हूँ 80 पर, नियर अबाउट 80 है। चलो मैं 80 टच ही कर दिया पूरा का पूरा।
और नॉर्मल पॉइंट में बोल रहा हूँ, मेरी वॉइस जो है नॉर्मल पिच है। और ये हमारे राइट साइड पे बलसवा झील है और इधर ही अपना, मैं अभी आराम से दिखाता हूँ, ये जो है ये बलसवा झील है और ये गोल्फ क्लब बना हुआ है सारा। यहाँ पे गोल्फ क्लब है, ये लिखा है ना उधर वो गोल्फ क्लब, भलसवा गोल्फ कोर्स। तो यहाँ पे सारा गोल्फ की प्रैक्टिस होती है, काफ़ी बड़ा ये भी। मेरे ऑफिस के घर के पास ही है, किसी दिन आऊँगा खेलने के लिए यहाँ पर भी। चलो आते हैं अपने टॉपिक पर। अब इसको हम टेस्ट करेंगे अपनी वॉइस पिच को नॉर्मल रख के कि विंड नॉइज़ जो है वो ज़्यादा आता है या कम आता है, क्योंकि हमारा हेलमेट जो है वो है ओपन फेस। तो ओपन फेस में विंड नॉइज़ जो यूट्यूबर्स बोलते हैं, जो मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखी है, वो कहते हैं विंड नॉइज़ ज़्यादा आता है। और जो अपना एक्सपेरिमेंट हमने किया है वो मुझे कहता है कि विंड नॉइज़ कम आएगा और जो अपनी वॉइस पिच है वो अपनी अच्छी आएगी। बाकी माइक में जो मैंने माइक्रोफोन में आपको थोड़ा बोला चेंजेस करने के लिए, आप वो भी कर लोगे तो उससे आपकी जो वॉइस है क्लियर आएगी एकदम, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं आपको सुनने में, समझने में। और जो आपके सब्सक्राइबर और जो अपनी फैमिली होती है उसे भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी कि हम क्या बोल रहे हैं। बाकी व्यू तो आप सामने देख रहे हो, इस टाइम 2.7 के 60 FPS पे हमारी रिकॉर्डिंग चल रही है। अपना जो एक्शन कैमरा है वो EZ1 प्लस है 5K वाईफाई वाला। तो इसमें मैंने EIS भी ऑन कर रखी है, तो जो इसका वाइडनेस है वो थोड़ी कम होगी, वाइड एरिया ज़्यादा नहीं लेता। अगर मैं EIS को बंद कर दूंगा तो ये वाइड एंगल पे लेगा, मगर थोड़ी जो हमारा वाइब्रेशन आती है ना जब हम बाइक चलाते हैं तो वो वाइब्रेट करेगी फ़ोटो, तो देखने में मज़ा नहीं आएगा। इसलिए मैंने EIS को भी ऑन कर रखा है। ये हमारा इंडियन फ्लैग और ये सारा मेट्रो का काम चल रहा है आउटर पे। अभी एक फ्लाईओवर पीछे गया था, एक फ्लाईओवर वो आ रहा है यू टर्न लेने के लिए। अगर मैं इधर से ऊपर चढ़ जाऊंगा तो वापस आने के लिए वहाँ से एक रास्ता निकलेगा। यहाँ आउटर पे भी काफ़ी सारे वो बन गए मेट्रो स्टेशन। मेट्रो का काम बड़े जोर शोर पे चल रहा है। आज विंड थोड़ी कम है, हवा का इतना जोर नहीं है, तो जो अपने फ्लैग हैं वो इतने ज़्यादा लहरा नहीं रहे। अब अपनी आवाज़ वही है, 70 पे चलने के बाद भी क्लियर आ रही होगी, मुझे उम्मीद तो यही है। क्योंकि राइड पे मैंने जाना है इसलिए पूरा टेस्ट मैं कर चुका हूँ और आपको मैं वीडियो बना के इसलिए दिखा रहा हूँ कि कई लोगों ने मेरे को फ़ोन किया, जो अपने भाई बंधु थे, मेरा नंबर जिनको पता है। कमेंट्स इतने नहीं आते मेरे वीडियो पर, मगर फ़ोन मेरे पास आ जाते हैं। तो वो फ़ोन पे मेरे से पूछ रहे थे कि भाई तूने ऐसा क्या कर दिया यार, जो तेरा आवाज़ इतनी अच्छी आती है। हम लोगों के माइक तो फटते हैं, इतने महंगे महंगे 2-3 हज़ार रुपये के उन्होंने माइक लिए, उनमें भी आवाज़ उनकी अच्छे से नहीं आती, और तेरी आवाज़ जो एकदम लाउड एंड क्लियर आती है। अभी भी मैं 85 पर चल रहा हूँ, ये देखो, ये 85 पर अपनी स्पीड चल रही है और आवाज़ अपनी जो आ रही है फर्स्ट क्लास आ रही है। मुझे पूरा यकीन है आवाज़ अच्छी आए, बस वो अपना बेस्ट है। क्योंकि अपनी फैमिली जितने भी सब्सक्राइबर हैं अपनी वीडियो देखें, उन्हें अच्छे से समझ में आए कि मैं बोल क्या रहा हूँ। फटी फटी आवाज़ आती है, लोगों को पता ही नहीं चलता कि बोल क्या रहा अगला सामने वाला, बस आवाज़ पे ही फर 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 अजीब सा लगता है। कितने सारे कबूतर हैं भाई, अच्छा फीडिंग होती है यहाँ पे कबूतरों को, ढेर लगा हुआ है इतने सारे कबूतरों का। ये आगे हम बस अड्डे के पास है तिब्बतन मार्केट। हाँ ये लिखा मोनेस्ट्री मार्केट जो लिखा है ना, ये है तिब्बतन मार्केट। यहाँ पर भी आपको कपड़े मिलते हैं सस्ते, रेट तो बहुत हाई बोलते हैं, बाकी आपकी बार्गेनिंग पावर के ऊपर है कि आप कितना उसमें डिस्काउंट ले पाओगे। अब आ रहा है थोड़ा सा खुला हाईवे, तो इसमें अब मैं चलाऊँगा। यहाँ से ITO तक के लिए थोड़ा सा रास्ता हमारे को खुला मिलेगा। ले यार बोलने की देर थी, आगे सारा ट्रैफिक नज़र आने लग गया। स्पीड अपनी वही पहुँच गई फिर से 40। क्यों रोक दिया भैया इन बस वालों को, कहाँ जा रही है ये बस? पुलिस वाले हैं भाई, किसी को भी रोक सकते हैं। अब हमारे को भाई बाइक चलाने दोगे तेज, हमें अपना थोड़ा सा माइक की आवाज़ को चेक करना है। चलो जी, हम 60 प्लस 70 प्लस, ये हम पहुंच गए 80। अब हमने लगा दी अपनी टॉप गियर, 80 पर आ गए हैं। अब विंड भी थोड़ी सी यहाँ पे विंड नॉइज़ मेरे को जो महसूस हो रहा है वो तेज़ है, मगर हम बोलेंगे अपनी नॉर्मल पिच पे। वॉइस अपनी नॉर्मल हमने रखी है और कैमरा हमारा चेक हो जाएगा। ये आगे हम 90 पर, अब ये अपनी 90 की स्पीड पे चल रही है बाइक और आगे भी ट्रैफिक थोड़ा कम है, तो 100 हो सकता है मैं टच कर दूँ। तो कोशिश करता हूँ मैं 100 टच करने की, मगर 90 की स्पीड पे अगर हमारी आवाज़ ठीक आ रही है तो जनरल और नॉर्मल बात है कि हमारी जो 100 पे भी आवाज़ आएगी वो ओके आएगी।
अभी विंड नॉइस बहुत तेज़ है क्योंकि मेरे को महसूस हो रहा है मेरे हेलमेट के अंदर से हवा जा रही है ना, तो मुझे कानों में हवा जो महसूस हो रही है उसका नॉइस थोड़ा तेज़ लग रहा है। तो माइक हमारा इसको कितना कंट्रोल करता है, और हमारा कैमरा भी जो विंड नॉइस अनेबल कर रखा है मैंने इसको, जिसकी वजह से इसमें विंड नॉइस थोड़ी कम हो जाएगी, वो भी कितना काम करता है, दोनों चेक हो जाएंगे। नहीं जा पाए भाई, अंडरपास से चलते हैं, यहाँ से भी हम इंडिया गेट की साइड ही निकलेंगे। इंडिया गेट का एक चक्कर लगा के आते हैं, कहते हैं ना इंडिया गेट की गेड़ी मार के आते हैं। तो ये अंडरपास भी जो बना रखा है ना भाई, बड़ा मस्त बना रखा है। ये देखो कितनी सारी इसके साथ डिज़ाइनिंग की हुई है ना, मज़ा आता है। ऊपर शेड लगी हुई है, और अगर आपके पास सलेंसर जो थोड़ा लाउड होगा ना, जैसे सुपर बाइक में होती है आवाज़, ओए होए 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 भाई साहब क्या मस्त आवाज़ आती है, यहाँ से आवाज़ गूंजती है एकदम बूम। ये है अपना सारा अंडरपास। ये सारी यहाँ पे एक ड्राफ्टिंग की हुई है, डिज़ाइनिंग अच्छी है। अब यहाँ से मैं सीधा इंडिया गेट के लिए निकल जाऊँगा। लो जी, हम पहुँच गए इंडिया गेट। ये खड़ी है अपनी ब्लैक पैंथर, और ये है सामने इंडिया गेट। ये यहाँ से लोहे का गेट लगा रखा है, बंद करा हुआ है, और ये है हमारा इंडिया गेट। अच्छा लग रहा है ना। यहाँ से अंदर भी जाने देना तो ज़्यादा मज़ा आएगा देखने के लिए। कौन सा है? राष्ट्रीय समर स्मारक, बढ़िया है। चलो, हमने तो अपने आप को सारा दिखा दिया, जो हमने अपने माइक पर एक्सपेरिमेंट किया था वो सारा आपको पता लग गया। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अब हम निकलते हैं वापस। ये है अपनी बाइक, काली है ना, तो रास्ते में धूल मिट्टी बहुत लगती है इसके साथ, तो गंदी जल्दी हो जाती है। मगर मस्त है यार, जब इसका रोड चलना होता है ना रोड पर, तो लोग इसको मुड़ मुड़ के देखते हैं, मज़ेदार। अब आप इंडिया गेट का एक राउंड लगाएंगे, उसके बाद जाएंगे सीधा वापस अपने घर के लिए। ये हमारे राइट साइड पे है इंडिया गेट, और हमारे लेफ़्ट साइड पे है प्रेसिडेंट हाउस। ये है इंडिया गेट। अच्छी खासी भीड़ है भाई यहाँ पर, तो थोड़ा सा साइड पे लगा के देखता हूँ अगर रोकने देंगे 2 मिनट के लिए। ये देख रहे हो क्या ज़बरदस्त भीड़ है, मस्त लगता है यार अपने इंडिया गेट भी। इसको ना साफ़ सुथरा रखते हैं, ये ज़्यादा गंदा नहीं होता। वैसे भी मैंने ज़्यादा गंदा कभी देखा भी नहीं। बढ़िया भाई, अब अपना ब्लॉग को एंड करते हैं यहीं पर। उम्मीद है आपको अपना ये ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए कैसा लगा ये ब्लॉग, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।